का प्यास लग गया। पानी, अरे यार पानी तो है, चलता हूँ यार फ्रिज से पी के आता हूँ। अरे भैया के कमरे से आवाज आ रही है, लग रहा भाभी की तबीयत खराब है। चलो ठीक, हमको तो पानी पीने जाना है। मजा आ गया यार। अरे भैया, भाभी की तबीयत तो ठीक है? अबे सोया मैं था, तुमको कैसे पता? मैं पानी पीने उठा था रात में, आपके कमरे से आवाज आ रही थी।